जय श्री राम। आज का पंचांग। आज दिनांक 11 अगस्त 2022, दिन गुरुवार, विक्रम संवत 2079, शक संवत 1944। आयन दक्षिणायन, ऋतु वर्षा ऋतु, मास श्रावण मास, पक्ष शुक्ल पक्ष, तिथि चतुर्दशी सुबह 10:30 बजे तक और उसके बाद पूर्णिमा। आज 11 अगस्त को पूर्णिमा 10:30 बजे से लेकर के 12 अगस्त को सुबह 7:15 बजे तक है। नक्षत्र उत्तराखंड सुबह लगभग 7 बजे तक, उसके बाद श्रवण नक्षत्र है। आज भी ये प्रबल मान्यता है कि श्रवण नक्षत्र में जो बालक पैदा होते हैं, जिस बालक बालिका का जन्म होता है, उनमें श्रवण कुमार के लक्षण पाए जाते हैं। माता पिता के आज्ञाकारी होते हैं, माता पिता के भक्त होते हैं। योग आयुष्मान योग है दोपहर 3:30 बजे तक, उसके पश्चात सौभाग्य योग है। कहने का मतलब कि दिन भर भद्रा तो बनी रहेगी, लेकिन उसमें विभिन्न प्रकार के उत्तम योग आते रहेंगे। राहु काल अपराह्न लगभग 2:30 बजे से 4 बजे तक, सूर्योदय सुबह 6:15 बजे, सूर्यास्त शाम के 7:15 बजे। ये जगह के अनुसार, देशांतर के अनुसार ये वैरी करेगा। दिशाशूल दक्षिण दिशा में, अगर हो सके तो दक्षिण दिशा में यात्रा करने से बचे। विशेष क्या है? चतुर्दशी एवं पूर्णिमा के दिन स्त्री सहवास तथा तिल का तेल खाना एवं लगाना निषिद्ध है। सो तिल के तेल को वर्जित किया गया है चतुर्दशी एवं पूर्णिमा के दिन। विशेष पर्व त्योहार वैदिक रक्षाबंधन है, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष के पूर्णिमा के दिन पड़ता है। इसको राखी पूर्णिमा भी कहते हैं। तो भद्रा के चलते रक्षाबंधन 11 तारीख से 12 तारीख तक है। पूर्णिमा 11 को लगभग 10:30 बजे से लेकर के और 12 तारीख को लगभग 7:15 बजे तक है। 11 अगस्त को दिन भर भद्रा रहने के चलते भद्रा शाम के 8:50 पर समाप्त हो रहा है। तो शाम के 8:50 के बाद लगभग रात के 9 बजे रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त बनता है आज के दिन। और जिनको लगता है कि रात में रक्षाबंधन नहीं करना चाहिए, वो कल 12 अगस्त शुक्रवार को सूर्योदय से लेकर के 7:15 बजे तक शुभ मुहूर्त में रक्षाबंधन कर सकते हैं। रक्षाबंधन का मंत्र होता है और वो मंत्र ये है कि एन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबला तेन त्वाम अभिबदनामीम रक्षे माचल माचल। ये मंत्र है, इसका अर्थ हम बाद में बता रहे हैं। रक्षाबंधन के पर्व पर भाई बहन को आयु, आरोग्य और पुष्टि की वृद्धि की भावना से राखी बांधती है। अच्छी नींद आने और खर्राटे बंद होने के लिए, आज के आधुनिक युग में खर्राटे वालों की संख्या बढ़ती जा रही है और वो जो पड़ोस में जो होते हैं, जो उस घर में बाकी लोग जो सो रहे होते हैं, उनकी नींद को खराब करते हैं ये लोग, खर्राटे वाले लोग। तो जिनको भी नींद ठीक से नहीं आ रही हो, चाहे चंद्रमा खराब हो चाहे राहु खराब हो, और जिनको भी खर्राटे आ रहे हैं, इनके लिए आयुर्वेद के अनुसार रात में क्या करें कि गाय का थोड़ा सा घी लें, हल्का सा उसे गर्म कर लें, खौलाना नहीं है, हल्का सा गर्म कर लें, मेल्ट होने लाए, और उसके 1 से लेके 4 बूंदे तक जितनी बर्दाश्त होती है, दोनों नाक में, नाथुनों में, दोनों में 2-2 बूंद आप डाल दें। ये 1 महीने तक करके देखें, खर्राटे बंद हो जाएंगे और नींद अच्छी लगेगी। ये परखा हुआ विधि है, आप भी आजमा के देख लीजिए।
तो जो मंत्र है वो ये है, हेन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबला तेन त्वाम मनुबदनामी रक्षे माचल माचल। अर्थात जिस रक्षा सूत्र से महान शक्तिशाली दानवेंद्र राजा बलि को बांधा गया था, उसी रक्षा बंधन से मैं आपको बांधता हूं, जो आपकी रक्षा करे। हे रक्षे अर्थात हे रक्षा सूत्र, आप चलायमान न हो, मीन्स स्थिर हो जाओ। मैं जिनको रक्षा सूत्र बांध रहा हूं, उनकी रक्षा हेतु आप यहां पर स्थिर हो जाइए। रक्षाबंधन का त्योहार बृहस्पतिवार को भी है, रक्षाबंधन का त्योहार शुक्रवार को भी है। दोनों दिन आप रक्षाबंधन का त्योहार हर्षोल्लास के साथ मनाइए। वैदिक रीति से जो रक्षाबंधन होता है, इसकी विधि मैं इससे पहले वाले वीडियो में भी बता चुका हूं। दूर्वा, अक्षत, केसर, चंदन और सरसों के दाने लेकर के और एक रेशम के कपड़े में उसको बांध दीजिए, और ये बांध दीजिए, सिलाई कर लीजिए और दोनों तरफ मौली लेकर के बांध दीजिए। ये आपका वैदिक रक्षा सूत्र तैयार हो गया। तो रक्षाबंधन के पावन अवसर पर आप सभी को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। फिर मिलते हैं अगले दिन के पंचांग के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम।